निफ्टी अबाउट टू कम टू 8100. So when it comes to 8100, you have to be alert because it will start bouncing from this level. So 8100 will be the support level for Nifty. So Nifty will have support. Eight one zero zero and can come 8060 maximum. But we should not carry the position overnight because again the thing will come that next day it will open high and will start bouncing again. So better you whatever short sell trades you cover in the intraday because this chart is not favoring for selling. At lower end also it will not favor for selling because MACD is a strong. And RSI is also strong. When it will touch its signal line, when this RSI will touch signal line, it is expected to again come in bounce. So better you, whatever the trades comes, that you take it for intraday, short sell trades. Long trades you can hold. Now, I think Cipla is good for buying. Now we'll check the bank Nifty. Nifty bank. Here it is bullish, still bullish. So short selling will be risky. So intraday is possible. So whatever you get intraday, you go take it in the intraday only. Okay. So. You go with the stocks, take the group. We'll take some stocks where you can able to trade. And I'll take your question answers. Apollo Hospital is good for buying. Correct. It is good for buying because weekly, you check the weekly chart and H3 is continuously in the buy. So small correction comes with respect to daily chart. So you have to remain in the buy. In the stock. So this stock already has gone up. Now correction is expected till 1220 somewhere here and again it will start bouncing. BL is there but at level of 1220. This is also one good. This will come in the buying. So okay, keep a watch on this. For delivery purpose, those who want to buy for their delivery purpose, they can buy. BEML, the buy for delivery purpose. Biocon is overbought. Not, you should wait for 660. Don't buy this one. Short selling, you can short sell. Every day intraday because 2 to 3 days it will come here at lower level. 660 is below the buy price. This is in sale. Cadilla. Century Textile is going up still. Cipla is coming in the buy. That day also we discussed Cipla, those want to buy at 465 something it was.
it reach 495 and thereafter it will go to 550, 540 or 550 in next month. Quickly H3 is buy, then it will continue buy. You don't have to check other charts. If quickly and H3 is in buy, it will buy. Now if monthly is favoring, good. Quarter is getting still good, but still not favoring. Monthly is not favoring and quarterly is not favoring. Then you try to find the resistance, but selecting E6 should be above E30. That is a preference. Otherwise what? Something risky. Don't buy Grasim now at this level. जो स्टॉक्स होल्ड किए वो होल्ड करो. क्वेश्चंस आंसर लेंगे. आपको ट्रेड मिल रहे हैं ना, एसएमएस मिल रहे हैं ना? माइंड ट्री बाय मत करना, ये शॉर्ट सेल का कैंडिडेट है. अभी भी शॉर्ट सेल का ही कैंडिडेट है. ये अच्छा है मदर सन सुमी. वीकली और H3 और क्वार्टरली. क्वार्टरली में मंथली में E6 के ऊपर क्लोज बाय के लिए फेवर होता है. और RSI भी सिग्नल एंड के ऊपर आया है और लोस इंक्रीज करके आया है. इसमें बाइंग कैपेसिटी है, बाय करके होल्ड करना चाहिए. वीकली MACD ऊपर है, RSI ऊपर है. ये E6 के आजू बाजू में शॉर्ट सेल मत करना तुरंत, इमीडिएटली. ये ओरिएंट बैंक चेक कर लेना. बाय करना है तो डिक्लाइन लोअर एंड पे बाय है. 140 का टारगेट आ सकते हैं. PNB भी अच्छा है क्योंकि मंथली में RSI देखेंगे तो ये मंथली का RSI सिग्नल लाइन के पॉजिटिव डाइवर्जेंस में है और वीकली में बुलिशनेस चल रहा है. तो पहला 95 आ जाएगा. H3 के रिवर्सल पे पकड़ना चाहिए स्टॉक, तो वीकली के रिवर्सल पे. और क्वेश्चंस क्या है? हेलो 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 हेलो. हाँ क्वेश्चंस सर, ये सिप्ला नर्मदा सनसुमी और फ्यूचर में भी बाय कर सकते हैं? इसका वीकली RSI सस्टेन है. सिप्ला में क्या है, मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ फ्यूचर में, क्योंकि ये मोमेंटम लोअर में बाया है लेकिन इसका MACD अभी तक ऊपर नहीं आया ना, तो क्लोज भी नहीं गया. RSI भी नीचे है तो थोड़ा
फ्यूचर में कैसे? तो इसका टारगेट कब तक एक्सपेक्टेड है ये, एक्सपेक्टेड अगर नेक्स्ट इसको नेक्स्ट कैश में मंथ, करें? नेक्स्ट मंथ एंड में जाएगा। ओके ओके। और मदर सन सुमी का तो अच्छा है, एमएसडी ऊपर शायद वो अच्छा है, तो मदर संस में वो कर अच्छा सकते। है, वो कर सकते हैं। ये डिक्लाइन में बाय ओके है, इसके ऊपर ऑब्जर्व करना। वीकली के E6 के ऊपर क्लोज देने का स्टॉप लॉस मिल जाता है और एंट्री प्राइस मिल जाती है। अभी वीकली के E6 के ऊपर सस्टेन नहीं है तो, और RSI भी सस्टेन नहीं है तो स्टॉप लॉस नहीं मिल रहा और एंट्री प्राइस नहीं मिल रही है। ओके ओके, ओके ठीक है। व्हाट इज रिवर्सल ऑफ वीकली एंड H3, मतलब कैसे है? अभी देखो क्वार्टरली में, क्वार्टरली में बुलिश चल रहा है, नीचे आया है, तो नीचे आने के बाद ये रिवर्सल है यहाँ पे पॉजिटिव डाइवर्जेंस के साथ। तो रिवर्सल यहाँ पे, रिवर्सल मैंने अभी SBI पकड़ा था, SBI का चार्ट देखेंगे ना, तो SBI मैंने पकड़ा था ये लेवल, मैंने ये रिवर्सल है था, बराबर है, यहाँ से नीचे गया क्योंकि एक बार क्लोज देने का 50% रिट्रेस होता है, बाद में E30 जाता है, E30 से भी वो ये जो हाइट है उसका 50% रिट्रेसमेंट होता है, उसके बाद में E6 के ऊपर क्लोज, ये रिवर्सल हुआ कंप्लीट। अभी ये रिवर्सल से स्टॉक ऊपर जाना है तो वही प्राइस पे 195 पे के प्राइस पे ही हमें बाय सिग्नल मिलेगा H3 के चार्ट में। 195 क्या जो है, देखो इधर था 190, डेली के हिसाब से भी मिलेगा 195। ये देखो 95 क्या जो में बाय, वो बाद में ऊपर गया, मतलब रिवर्सल पकड़ना चाहिए हर टाइम। एक्चुअली यहाँ पे ही मिलना चाहिए था रिवर्सल, वो सबसे बेस्ट रहता था। अभी एक अभी कौन सा है, इसका टारगेट अभी भी 230 है एज टू बी थर्टी है, डिस्कस्ड। टू थर्टी है ओके ये दूसरा एक, आज मैंने दिया था स्ट्रेड रिलायंस इंफ्रा, ये देखो रिवर्सल पे है, डेली में रिवर्सल मार रहा है, वीकली के, वीकली एक्चुअली क्लोज दिया नीचे आया, अभी क्लोज ऊपर देने आ रहा है, रिवर्सल पे है। अभी ये टाइम पे स्टॉप लॉस नजदीक हो जाता है और टारगेट बड़ा हो जाता है। तो ये वीकली का रिवर्सल है और वीकली और H3 का भी रिवर्सल है। वीकली और वीकली का रिवर्सल पहले पकड़ लिया, बाद में H3 का रिवर्सल, जहां से ये क्लोज ऊपर दिया, बाद में वापस 50% करके यहाँ पे क्लोज दे रहा था, तो ये लोग से स्टॉप लॉस लेके बाय है। तो हर टाइम अभी नीचे आएगा थोड़ा और क्लो देगा, तो रिवर्सल पे कभी भी पकड़ना चाहिए। अभी RSI, ये MACD नीचे रहने से थोड़ा हायर साइड में रेजिस्टेंस रहेगा, हर टाइम वीकली के E6 से, कभी H3 के E6 से कभी दूर गया तो तुरंत E6 के पास आएगा, क्योंकि ये MACD निगेटिव मतलब बिलो सिग्नल लाइन है। लेकिन ये अच्छा है, किसी को होल्ड करना है तो अच्छा पोजीशन है। ओके सर, थैंक यू सर। एनी क्वेश्चन? किस क्वेश्चन है राहुल? हेलो, एनी क्वेश्चन? हाँ, सेंचुरी टेक्सटाइल। सेंचुरी टेक्सटाइल तो अच्छा ही है ना, यस सर। सेंचुरी टेक्सटाइल, सेंचुरी टेक्सटाइल ये अच्छा ही है, क्वार्टरली के हिसाब से है ना पोजीशन। ये नया हाई कब बनाएगा? 750 पहला ही जाएगा सर। ऑप्शन में ट्रेड ले सकते हैं, बाय बाय कम टू बाय नहीं कर वाली सकते? बाय कर,
ऑप्शन एक्टिव रहेगा तो ले सकते हैं, मैं प्रिफर नहीं करता हूँ। ठीक है सर, चलेगा। ओके सर, और कुछ क्वेश्चन? अमोद नाटकर्णी मैडम, सर कुड यू एक्सप्लेन मुथूट फाइनेंस टुडे व्हाई इट हैज गॉन डाउन? Just call it away from ECs, na. It has completed a target, highest target. देख लेना ये 2 meter. High minus low कितना है? 273 minus 225. तो 50 rupees, 50 rupees. Correct. 50 rupees you add it to the close 300. तो 300 के पास 290 के पास जाने के बाद गिरना चालू किया। ई सिक्स से काफी दूर था ना, इसलिए ई सिक्स के पास आ रहे हैं 235। ऐसे कभी ऐसे ई सिक्स छोड़ के कंप्लीट 100% एक्सटेंशन करते तो वो टाइम पे क्वांटिटी थोड़ा छोड़ दो, बाद में नीचे में बाय करने मिलेगा, हमेशा होता रहे। सर बट इन मंथली इट इज गुड, सो अगेन इट विल गो अप, यू कैन बाय, इट विल, बट से 295 to 255, 285. If you able to book the profit at 280, then again you can buy at 235, na? Okay. Yeah, you can buy daily. Yes. Okay, you can check this. You can buy at 230 again. Okay. But it is bullish. Okay. Quarterly bullish, monthly bullish, yearly close above E6. It is bullish. It will come, but as it has gone away from E6, it will try to meet E6. It will come back. Yes. Profit booking. Okay. Yeah. Thank you. Can we conclude? Any question? No, sir. Thank you. Yeah, sure. Good night. Thank you, sir. Yeah, good night.